बदलते मौसम और प्रदूषण में सबसे बड़ी समस्या सर्दी खांसी, गले में दर्द, फ्लू और जुकाम की रहती है। ऐसे में आपको लेना चाहिए एमिल का जूफेक्सपोर्ट कफ सिरप। आयुर्वेद की पुरानी पद्धति और वैज्ञानिक तरीके से तैयार किया जूफेक्सपोर्ट केवल आपका कफ ही नहीं निकालता बल्कि आपके इम्यूनिटी लेवल को भी बढ़ाता है, क्योंकि इसमें है कंटकारी, जुफा, वसाका, बहेड़ा, भारंगी, सोमलता, पिपली, तुलसी, काली मिर्च, अंजीर जैसी हर्ब्स और जड़ी बूटियां। जूफेक्सपोर्ट वायरल कफ को पूरी तरह से खत्म करता है और आपके शरीर को रेस्पिरेटरी इलनेस से लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता है। डॉक्टरों का कहना है जूफेक्सपोर्ट वायरल कफ बदलते मौसम में हो रहे एलर्जी और उससे होने वाले सर्दी, जुकाम और खांसी सहित कई दूसरी बीमारियों में लाभकारी है। जूफेक्सपोर्ट पर अधिक जानकारी के लिए अपने नजदीकी डॉक्टर से संपर्क करें।